भीड़ का हिस्सा बनना उन लोगों का काम है जिनके पास कोई मंजिल नहीं। महान लक्ष्यों वाले लोग तमाशों से दूर रहते हैं। याद रखना, जंग के घोड़े बारातों में नहीं नाचते, क्योंकि उनका असली स्थान केवल युद्ध का मैदान है। अपनी कीमत पहचानो। बारातों में नाचने वालों पर सिर्फ सिक्के उछाले जाते हैं, लेकिन जंग जीतने वालों को सिंहासन सौंपे जाते हैं। भीड़ का हिस्सा बनना उन लोगों का काम है जिनके पास कोई मंजिल नहीं। महान